हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप 3 एंड्रॉयड रेसिंग गेम बताऊंगा, वो भी 50 MB के अंडर में। वो भी दोस्तों ऑफलाइन गेम होगा जिसे आप अपने फ़ोन में आसानी से प्ले कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको टॉप 3 गेम बताने वाला हूं, और आप लोग अगर इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इन सभी का लिंक दे रखा है, तो आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप सभी लोग उस सभी टॉप 3 गेम का गेम प्ले स्क्रीन पे देख सकते हैं, और आपको मैं बताने वाला हूं। तो नंबर 1 पे हमारे पास एक गेम है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने MR रेसर गेम, आप स्क्रीन पे इसे देख सकते हैं। इसे मैंने नंबर 1 में रखा है क्योंकि इसकी ग्राफिक मुझे बहुत अच्छी लगी, और देख सकते हैं आप इसका गेम प्ले देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बेहतर है और बहुत ही अच्छा है दोस्तों। और इसे मैंने नंबर 1 पे रखा है। तो फ्रेंड्स, ये गेम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और 50 MB में आपको मिल जाता है। बहुत ही अच्छा गेम है। तो इसके बारे में ज़्यादा कुछ बताने की आपको ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, जाइए डाउनलोड कर लीजिए। तो और दोस्तों, नंबर 2 पे हमारे पास एक और गेम है। ये गेम है दोस्तों asphalt 8। ये भी एक पॉपुलर गेम है। इसका गेम प्ले भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगता है और बहुत ही अच्छा है। देख सकते हो हाई ग्राफिक के साथ ये गेम आपको मिलेगा, और ये भी आपको 50 MB में मिल जाएगा। और दोस्तों, ये सभी गेम ऑफलाइन गेम हैं, तो आप इसे बिना इंटरनेट के अपने फ़ोन में खेल सकते हैं। और लास्ट और तीसरा नंबर पे हमारे पास गेम है, वो है स्ट्रीट रेसर गेम। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये इसी का गेम प्ले है, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। सो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आप तक सबसे पहले पहुंचे।